पहले हम ये स्क्रू खोलेंगे। स्क्रू वगैरह स्क्रू खोलने के बाद हम देखेंगे इसको। ये सारे हमें स्क्रू खोलने हैं। एक बार हम फ्रेम को पूरा अलग कर देंगे। जैसे इतने डस्ट लगी हुई है, देख सकते हैं आप। इसको मेंटेनेंस करना बहुत जरूरी है। ये फ्रेम मोटर के स्क्रू खोल देंगे हम। मोटर के स्क्रू खोलने के बाद हम इंसुलेशन पार्ट को अलग करेंगे इसका। जैसे फ्रेम में एक स्क्रू ये खुला है, उसके बाद स्क्रू हम यहाँ से खोल देंगे पूरा इसको, इस साइड का भी। उसके बाद में हम ये निकाल देंगे। इसके बाद में सबसे पहले हम ये स्क्रू बोल्ट जो ये वाला भी हम इसे खोल देंगे यहाँ से। ये हमारे ऑसिलेशन मोटर का स्क्रू है। स्क्रू को निकालने के बाद आप देख सकते हैं एक ये वाला भी मोटर का एक और है ऑसिलेशन वाला। इसको भी हम बाहर निकाल देंगे स्क्रू को। तो हम इस तरीके से बाहर निकाल देंगे। इसमें ऐसे डस्ट हो, ये डस्ट साफ करनी पड़ेगी पूरा। देख लो ये वगैरह ये पार्ट है, ये यहाँ पे लगे हुए जैसे ये पार्ट वगैरह पूरा डस्ट क्लीन करना पड़ेगा इसको। हमारे मोटर के ऊपर की बॉडी है, इन स्क्रू को भी टाइट एक बार देख लेना, ताकि इसे भी कई बार आवाज़ आती है। जैसे ये टाइट है, ये ओके, इसको टाइट कर लेना है हमें, ताकि आवाज़ आनी बिल्कुल बंद हो जाएगी। ये वाले हैं 4 स्क्रू। इसके बाद हम क्या करेंगे, इस पार्ट को हम ग्लोर मारेंगे। जैसे हम ग्लोर में देख सकते थे, सर मिट्टी उड़ रही है। मिट्टी वापस इसको ऐसे कैसे फिट करना है इसको। जैसे कि हम ये वाला जो पार्ट है, पहले अंदर की तरफ जाएंगे। जैसे जाने के बाद में ये हम वापस स्क्रू बोल्ट वगैरह ये वाले जो है हमारे स्क्रू बोल्ट, ये वापस हम लगा देंगे। ऑन कर रहे हैं, इसे ऑन कर दिया है। अब आप देख सकते हैं, अब ये फैन हमारा पहले जैसे आवाज़ नहीं कर रहा। ऑल कंप्लीट, ऑल गुड।